लंबर लॉर्डोसिस है। लॉर्डोसिस होने की वजह से दोस्तों, स्टिफनेस है। लौटे फिर से दोस्तों, सीधी लेट चाहिए। पेशेंट का लंबर लॉर्डोसिस का प्रॉब्लम है। डॉक्टर साहब के जरिए देखिए पूरी बॉडी में ऊपर से नीचे तक सारे पॉइंट खुल गए, पूरा पॉइंट खुल गया सर। लंबर लॉर्डोसिस का कायरोप्रैक्टिक इलाज डॉक्टर रवि सर के जरिए करते हुए देखिए। ओके ओके सर। करंट बॉडी पेन का प्रॉब्लम है, अभी ट्रीटमेंट करवाइए डॉक्टर साहब से। हाथ में देखिए चल के अभी फ्री महसूस हो रहा है। ठीक है। ठीक।